अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट तसव्वुर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिजनेस। आज मज़दा 3500 पेश खिदमत है। जो भाई कह रहे थे कम बजट में, तो इंशाल्लाह आपको ये कीमत बहुत पसंद आएगी। तो गाड़ी मौजूद है जी फैसलाबाद में। न्यू टायर्स आएंगे, बड़ा गेयर लगा हुआ, ज़बरदस्त कंडीशन है जी। टायर्स न्यू हैं और फोर्ड ट्रक की कॉपी है, कन्वर्ट इनटू मज़दा 3500। बाकी ज़बरदस्त है जी। तो ओनर का नंबर और गाड़ी की डिमांड जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या वीडियो करने में बता देता हूँ, तो आप ज़रूर ले लिया करें। तो कुछ भाई कॉल्स करते हैं कि आपने नंबर नहीं दिया, आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो मेरे भाई